आज मैंने सुबह जब बैल्कनी खोल करके देखा कि वहाँ पे पन्नी में कुछ रखा था और जब मैंने उसे देखा खोल करके तो देखे कि एक टूटा हुआ ट्रैक्टर था। फिर मैंने उसे लेकर आया और जोड़ना शुरू किए, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि ये जोड़ने के बाद प्रॉपर ट्रैक्टर बन जाएगा। अगर आपको लगता है कि ये ट्रैक्टर बन जाएगा तो आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। देखो बच्चों, ये तो सच में ट्रैक्टर निकला और देखो ये ठीक भी हो गया और देखो ये चल भी रही है।